अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू एन अदर वीडियो। तो आज की वीडियो में मैं इस हार्ड ड्राइव को रिपेयर करूँगा। मेरे पास ये तोशिबा की हार्ड ड्राइव है जो कि लैपटॉप में यूज़ होती है। ये 500 GB की हार्ड ड्राइव है और आज इसको रिपेयर करेंगे। इसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ये डाटा को शो नहीं करवा रही। इसमें अगर इसको लैपटॉप में कनेक्ट करें तो इसका जो डाटा है वो शो नहीं होता। और तो सबसे पहले इसे मैं ओपन कर दूंगा। इसके सीपीयू को यहाँ पर मैं ओपन कर दूंगा। और तमाम सीपीयू को ओपन करने के बाद अब इसे यहाँ से खोल लेंगे। तो ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इनमें ये प्लेट्स वगैरह शो होंगी और इनके ऊपर ये एक हेड होता है जो कि ये साइड पर अटका हुआ है, जिसकी वजह से ये हार्ड ड्राइव वर्क नहीं कर रही थी। और इस हेड को मैं यहाँ से एडजस्ट कर देगा। यहाँ पर ये डाटा को रीड करने के लिए जब आप हार्ड ड्राइव को अपने पीसी या लैपटॉप में लगाते हैं तो ये प्लेट बहुत तेज़ी से घूमती है और ये हेड इन प्लेट के ऊपर से डाटा को रिसीव करता है और आपके इस हार्ड ड्राइव में जो भी डाटा पड़ा होता है उसको कंप्यूटर की स्क्रीन पर शो करवाता है। तो जो भी इस हार्ड ड्राइव में जितना भी आपका डाटा होता है वो इस हेड की मदद से ही रीड होता है। और इसको मैंने एडजस्ट करने के बाद अब इसे बंद कर देता हूँ और अब इसकी दूसरी साइड पर उसका पीसीबी को खोल के देखेंगे और वहाँ से उसकी पिन वगैरह को साफ़ करके दोबारा से इसे बंद करेंगे और कंप्यूटर के साथ लगा कर देखेंगे कि क्या ये हार्ड ड्राइव वर्क करती है कि नहीं। अब यहाँ पर मैं इन तमाम सीपीयू को ओपन कर देता हूँ और तो ओपन करने के बाद आप इस साइड पर जो ही इसे यहाँ से उतारेंगे तो आपको इस साइड पर इसके मदरबोर्ड पर एसएमडी कंपोनेंट्स और माइक्रो चिप्स वगैरह चिप वहाँ पर लगी हुई शो होंगी जिनके अंदर डाटा स्टोर होता है। और यहाँ पर एक ये मोटर है जो कि उन प्लेट्स को घुमाती है। और मैं इस स्प्रिट की मदद से इन पिन
को यहाँ से अच्छी तरह से साफ़ कर देता हूँ और फिर इसे दोबारा क्लोज करके देखेंगे क्या ये वर्क कर रही है कि नहीं। यहाँ मैं तमाम पिन्स को अच्छी तरह से यहाँ पर साफ़ कर देता हूँ। और अब इसे दोबारा क्लोज कर अपने कंप्यूटर में लगा कर इसे चेक करते हैं क्या ये अब भी डाटा को शो करवा रही है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं इन तमाम CPU दोबारा से लगा कर इसे बंद कर देता हूँ और अपने कंप्यूटर में लगा कर इसे चेक करूँगा कि क्या ये हार्ड ड्राइव अब भी वर्क करती है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं अपने PC को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर इस हार्ड ड्राइव को अटैच करके चेक करता हूँ कि क्या ये हार्ड ड्राइव अब भी वर्क कर रही है कि नहीं। मैं अपनी ये दूसरी हार्ड ड्राइव को यहाँ से उतार देता हूँ और इस लैपटॉप की हार्ड ड्राइव को अटैच करके चेक करता हूँ कि क्या ये अब भी वर्क कर रही है कि नहीं। फ्रेंड ये मेरे पास ये जो दूसरी ये HDD हार्ड ड्राइव है जो कि 500 GB की है, ये लैपटॉप में इस्तेमाल होती है। यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट करके चेक करता हूँ कि क्या ये अब भी डाटा को शो करवाती है कि नहीं। मैंने इन वायर्स को यहाँ पर अटैच कर दिया और अपने PC को अब ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने PC को ऑन कर दिया है और आप देख सकते हैं कि अभी भी ये हार्ड ड्राइव शो नहीं हो रही, डाटा को रीड नहीं कर पा रही। इस हार्ड ड्राइव को जगाने से इसके अंदर से अभी भी थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही है, जिसका मतलब है कि ये हार्ड ड्राइव अभी भी सही नहीं वर्क कर पा रही। इसमें जो अभी भी मेन प्रॉब्लम है वो इसमें जो इसके अंदर प्लेट्स वगैरह यूज़ होती हैं उस साइड पर इसकी प्रॉब्लम है। तो आप मार्केट से कोई भी ओल्ड हार्ड ड्राइव की इस वाली साइड पर जो प्लेट वगैरह इस्तेमाल होती हैं ये वाला पार्ट्स आप तब्दील करके इसे ठीक कर पाएंगे। इसकी ये जो बोर्ड वाला हिस्सा है, जो असेंबली चिप वाला हिस्सा है, वो बिल्कुल ठीक है और इसमें जो प्रॉब्लम है वो इस साइड पर है जहाँ पर ये इसकी प्लेट लगी होती है। तो ये वाले हिस्से को आप तब्दील करके आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी और